पकड़ लो चीफ। ये रहा चीफ पीछे दौड़ रहा है उसके। ये देखे भगा रहा है उसको। वो देख अस्सलाम वालेकुम, उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे। तो सुबह का टाइम है, बहुत सारी बारिश हो चुकी है और मैं चीफ से मिलने वाला हूँ। बहुत टाइम हो गया। कहाँ पे आ ही नहीं रहा। हो रहा जल्दी आओ जल्दी आओ जल्दी आओ। हेलो, कैसे हो बहुत टाइम बाद। ठीक ठाक, बैठ जाओ। ये देखे बहुत टाइम बाद मिल रहा है मुझसे। बहुत टाइम हो गया ना, इसलिए अभी चलांगे लगा रहा है इसी टाइम से। कैसे हो चीफ? हाँ, कुछ जाने लगी है फिर से। ठीक हो? देखिए कितना गीला हो गया है बारिश की वजह से। सारी रात बारिश ने मारा है। तो मैं वॉक पे जा रहा हूँ, इसको भी ले जाऊँगा। चलो चलते। ये मस्ती नहीं छोड़ेगा, अभी मस्ती कर रहा है उसी टाइम से। तो चलो चलते हैं वॉक पे। ये भी मेरे पीछे आएगा। ये देखे आगे दौड़ने लग गया। इसको मैंने ट्रेनिंग दी हुई है, देखे आगे चला गया मेरे लिए। बाकी मेरे प्लांट्स के लिए पानी सही ज़बरदस्त गया और बारिश बहुत ज़्यादा हुई है। तो आगे चलते हैं। यहाँ पे कुछ मिला, इसको ढूंढ रहा है उसी टाइम से। खोदना स्टार्ट कर देते हैं फिर जहाँ पे कुछ मिलता है। अबे भाई चीफ कहाँ पे जा रहे हो? वो सामने इसने क्या खोदा हुआ है, देखो मैं दिखाता हूँ। इतना बड़ा गड्ढा इसने खोदा हुआ है अपने पैरों से। अरे बाप रे, ये देखो सुरंग ही बनाई हुई है इसने। ये देखो सुरंग बनाई हुई इसने। पता ही नहीं यहाँ पे ये क्या ढूंढ रहा था। ये देखिए ये यहाँ पे पता नहीं ये क्या ढूंढ रहा है। चीफ क्या हुआ? ये देखो पता नहीं कुछ तो है यहाँ पे, ये ढूंढ रहा है उसी टाइम से। तो वॉक पे जाना था, ये कहाँ पे ले आया चीफ चलो ना यार। क्या ढूंढ रहे हो? ढूंढ क्या रहे हो ये बताओ मुझे यार। यहाँ पे मैं आपको बता दूँ, यहाँ पे जंगली चूहे रहते हैं, ठीक है, इन सुराखों में। तो शायद उनको पकड़ने की कोई वो है। इसको लगता है रात को खाना नहीं खाया, अभी जंगली चूहे पकड़ेगा। पर वो बड़े मोटे होते हैं, बड़े मोटे होते हैं वो जंगली चूहे यार। ये देखे फिर से खोदना स्टार्ट कर दिया इसने। देखे ये खोदना स्टार्ट कर दिया। देखे कितना अच्छी से खोदता है। तो चलो वहाँ पे मिलते हैं, थोड़ा वॉक कर। ओके, तो मैं पीछे जा रहा हूँ, आगे इतने दूर निकल गया, सामने ग्राउंड में जा रहा है। बाकी आप ये नज़ारा देख सकते हैं, बड़े खूबसूरत है। सूरज पीछे से उगे गया पर अभी तक उगा नहीं है। ये सामने वहाँ पे जा रहा है और मैं यहाँ पे जा रहा हूँ वॉक। बाकी यहाँ पे बिल्डिंग्स बन रही है, मतलब घर बन रहा है। ये देखेंगे मुझसे 500 किलोमीटर आगे निकल गए हैं। तो चलो मैं वॉक कंप्लीट करके मिलता हूँ। अरे बाप रे, चीफ ने 2 और कुत्तों को पकड़ लिया। वो देखे दौड़ रहा है। पकड़ लिया। देखे ये रहा दौड़ के आ रहा है। पकड़ लो चीफ। ये रहा चीफ पीछे दौड़ रहा है उसके। ये देखे भगा रहा है उसको। वो देख वो दूसरा वहां पे भाग गया सामने। चीफ हो रहा, उसको पकड़ा हुआ है। ये रहा चीफ को। आ जाओ चीफ यार, उसको छोड़ो यार, उसने पकड़ा हुआ है, उसको छोड़ ही नहीं रहा है। वो सामने वहां पे खड़ा हुआ है, अगर मैं नज़दीक गया तो उसको फाड़ के रख देगा। वो सामने देख रहे हैं आप लोग। आ जाओ चीफ। भाई नहीं आ रहा चीफ, उसके साथ ही खड़ा हुआ है। ये देखे मैं नज़दीक करके दिखाता हूँ। ये
चलो हम चलते हैं, उसको पीछे आने देते हैं। हो गए तो चीफ वापस आ चुके हैं। ये रहा भाई, आ गया चीफ लड़ाई करके दूसरे को फाड़ के। अभी वो दूसरा वाला पता नहीं कहाँ गया है, उसके पीछे जा रहा है। यार ये गलत, कहाँ पे जा रहे हो चीफ? अभी ये किसी को नहीं छोड़ेगा अपनी टेरिटरी में भाई, किसी को नहीं छोड़ता ये अभी देखो, पता नहीं वो दूसरा यहाँ पे गया हुआ है, उसको ढूंढ रहा है, पता नहीं वो कहाँ पे भाग गया। मैं भी फॉलो कर रहा हूँ इसको, ये सामने जाएगा वहाँ पे। नो भाई, जंगल के साइड निकल ली है ये तो। मुझे लगता है मुझे घर जाना चाहिए, ये तो जंगल के साइड जा रहे चीफ, और मुझे अपने घर साइड जाना होगा क्योंकि टाइम कम है, मुझे फिर कॉलेज भी जाना है चीफ। भाई वो दूसरा कहाँ पे गया कुत्ता, नज़र नहीं आ रहा मुझे। तो चीफ तो ये रहा, बाकी उसका पता नहीं है। हम जा रहे थे, चलो यार मैं भी घर साइड चलता हूँ, चीफ को भी यहीं पे छोड़ते हैं। चलो आ जाओ भाई, ये सीधा सीधा कहाँ पे ले जा रहा है मुझे, ये खेत तक ले आया। चलो चीफ आ जाओ, शाबाश। तो ये भी आ गया, अभी हम अपने घर साइड जाएंगे। ये बस अभी शांत हो चुका है क्योंकि वो दूसरा कुत्ता यहाँ पे मिला नहीं। इधर से ही चलते चीफ, आ जाओ कमन, आ जाओ आ जाओ, मैं इसी रास्ते से आया हूँ, तुम भी आओ भाई, आ जाओ। देखा अभी नहीं आ रहा अभी। हाँ आ गया, उसी रास्ते से आएगा जिस मैं जाऊँगा। यार तो चलो मिलते हैं दूसरी वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।